अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि सब खैरियत से होंगे। आज की वीडियो खांसी के इलाज के लिए घरेलू नुस्ख़ों के बारे में है। वीडियो बहुत ही मालूमाती है, इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। खसखस और मिश्री बराबर मिक़दार में लेकर अच्छी तरह पीस लें और दिन में 2-3 बार 1-1 चम्मच इस्तेमाल करें। इंशाअल्लाह ताला खुश्क खांसी का ख़ात्मा होगा। दूसरा नुस्ख़ा है चीनी, सूखा धनिया और छोटी इलायची। हम वज़न लेकर अच्छी तरह पीसकर फक्की बना लें। ये बहुत ही मज़ेदार नुस्ख़ा है। दिन में 1-1 चम्मच 3 बार लें। खांसी के लिए लाजवाब फक्की है। खांसी के इलाज के लिए ये घरेलू नुस्खे बहुत ही मुफीद हैं, लेकिन इनको मुस्तकिल मिजाजी से इस्तेमाल करना ज़रूरी है। अक्सर खुश्क खांसी सारी रात सोने नहीं देती। ऐसे में 1 चम्मच शहद में 5 से 6 दाने काली मिर्च पीसकर मिलाकर इस्तेमाल करें। चंद दिन के इस्तेमाल से खुश्क खांसी का ख़ात्मा होगा। अगर किसी को खांसी ख़त्म ना होती हो, चाहे खुश्क हो या बलगमी, तो ऐसे में 1 पाव गुड़ लेकर कूट लें और इसमें 50 ग्राम हल्दी मिलाकर इसकी छोटी-छोटी गोलियां बना लें। हर 3 घंटे बाद एक गोली चूस लें। इंशाल्लाह खांसी से आराम आएगा। हल्दी, देसी अजवाइन और सफ़ेद नमक 6-6 ग्राम लेकर तवे पर हल्का सा भून लें और एक चुटकी दिन में 3 मरतबा गर्म चाय, कहवा या फिर पानी के साथ लें, गर्म पानी के साथ लें। कुछ अरसा मुसलसल इस्तेमाल करने से बलगमी खांसी का इंशाल्लाह ताला ख़ात्मा होगा। थोड़ी सी मिकदार में अलसी के बीज लें। इन्हें 1 गिलास पानी में डालकर अच्छी तरह उबालें, यहाँ तक कि वो गाढ़ा हो जाए। फिर इसे छान लें और इसमें चंद कतरे नींबू का रस और शहद मिलाकर पी लें। नज़ला, ज़ुकाम और खांसी के लिए लाजवाब टोटका है। अगर किसी को खांसी ना रुक रही हो तो 2 सेब के छिलकों को 1.5 कप पानी में इतना पकाएं कि पानी आधा कप रह जाए। अब इसमें 1 चम्मच शहद मिला लें और गरम गरम पी लें। दिन में 3 मरतबा इस्तेमाल करें। खांसी का नामो निशान नहीं रहेगा। अदरक का अर्क निकालें और इसमें शहद मिलाकर बच्चों को दें। बच्चों की खांसी दूर करने के लिए ये बेहतरीन है। खांसी को रोकने का अगला टोटका भी बेहद मज़ेदार है। इसके लिए उबले हुए अंडे की जर्दी में शहद मिलाकर इस्तेमाल करने से सख्त खांसी दूर होती है। 1 चम्मच अरके गाँव ज़बान में चीनी मिलाकर पीने से पुरानी खांसी का ख़ात्मा होता है, लेकिन इसे भी मुस्तकिल मिजाजी से इस्तेमाल करना है। गंदम को पानी में जोशते लें और इस पानी को छानकर इसमें नमक मिलाकर इस्तेमाल करें। इसे पीने से खांसी का ख़ात्मा होता है। आपको खांसी के इलाज के घरेलू नुस्खों में से कौन सा ज़्यादा अच्छा लगा है, कमेंट सेक्शन में बताएं। वीडियो को लाइक करके शेयर कर दें ताकि ये वीडियो उन लोगों तक पहुंच जाए जिनको वाकई इनकी ज़रूरत है। और मज़ीद मालूमाती वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी का बटन भी ज़रूर प्रेस कर दें। आप सबका शुक्रिया।